Good morning everyone and welcome to the class. We are doing the chapter development in political theory, and in this chapter we discussed the democratic participation and development in the previous class. And in this discussion we saw that it is very much important for the people to take part in the decision making process through which decisions regarding the developmental activities are taken, because it is the people who are getting affected by the developmental activities. And many times there are certain groups which are adversely affected by these developmental activities, so their interest must be taken into consideration. These people must be involved in the process of decision making. And in this regard we have also seen that both the democracy and development, both of them have same goal, and that is the common good of the people. So now we will see how this common good can be ensured. So in a democracy, if we want that there should be involvement of people in the decision making process, then it must be started with the strengthening of the local government. The local government must be given power to take decisions regarding the developmental activities, because it is the local government which is nearest to the people. They are knowing the needs of the people of their locality, they are knowing the interest of the people, they are knowing the problems of the people of a particular locality, so they can decide in a much efficient manner. So if we want that the developmental decisions should be democratic, then it must be started with the local government. And in this regard it is also important that these local government must be given more and more powers and resources also, because in the absence of financial autonomy, these local bodies will be meaningless and toothless. So this is required if we want that democratic participation should be there in the decision making process of the developmental activities. So it's page number 154. On the one hand, it is argued that people have to be consulted on issues which most affect them, and it should be possible to reject projects which can adversely affect the community. So what we see that people must be consulted on issues which are going to affect them. And not only people should be consulted, but people must have the right to reject those projects which are going to adversely affect them. If any decision is going to be taken regarding the construction of any dam, and because of this construction of dam, a particular group is going to be displaced. So this is the adverse effect of the developmental activity. So in this case, the development activity can be rejected by the people, because the interest of the people is the most important. If we are constructing the dam for the purpose of development only, and if it is causing loss of livelihood, loss of social life for a particular group of the community, then it is meaningless. So
on the one hand, it is argued that people have to be consulted on issues which most affect them, and it should be possible to reject projects which can adversely affect the community. On the other, it is said that involvement in planning and formulating policies allows people to direct resources towards their needs. If there is involvement of the people, then what we see that the resources of the country will be directed towards their needs. The resources will be managed in such a way that they become a source to fulfill the needs of the people. Where a road must be laid? What should be the route of metro or local buses? Where a park or a school should be located? Whether a village needs a check dam or an internet cafe should be decisions which must be taken by them. So just think of these decisions, like if it is to be decided ki where a road must be laid, kahan par road zarur banni chahiye, to this decision can be better taken by the local people only, because they are knowing the condition of the road. So they will be in a better position to take decision. Unka jo decision lenge wo jyada sahi hoga. Agar central government center mein baith karke, agar jo government ke post holders hain, jo hamare political leaders hain, bureaucrats hain, if they are deciding from there कि किस जगह पे कहाँ पे रोड बनानी है, कहाँ पे कौन से पार्क लगाने हैं, कौन सी मेट्रो और लोकल बस जो भी चलेंगी उनका रूट क्या होगा, किसी पर्टिकुलर जो सिटी है, विलेज है, वहाँ पर किस चीज़ की नीड है, चेक डैम बनाने की नीड है या फिर वहाँ पर एक इंटरनेट कैफ़े की नीड है, तो ये डिसीजन जो है वो लोकल गवर्नमेंट ही एफिशिएंटली ले सकती है, बेटर वे में ले सकती है, बिकॉज इट इज़ नोइंग द कंडीशन ऑफ द सराउंडिंग एरिया, द लोकल गवर्नमेंट इज नोइंग द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल, द प्रॉब्लम्स ऑफ द पीपल. सो दीज डिसीजंस मस्ट बी टेकन बाय द लोकल गवर्नमेंट. इट वॉज आर्ग्यूड अबव दैट द प्रिवेलिंग मॉडल ऑफ डेवलपमेंट इज टॉप डाउन एंड टेंड्स टू व्यू पीपल एज ऑब्जेक्ट्स ऑफ development. So there are two strategies, that is top down and bottom up. These are the two approaches, or we can say model of development also. Okay, so these are two models of development. इसमें जब हम टॉप डाउन देख रहे हैं तो टॉप डाउन का मतलब हो रहा है द डिसीजन आर टेकन एट द टॉप लेवल एंड देन द पीपल आर गेटिंग अफेक्टेड बाय दिस डिसीजन, एंड बॉटम अप द डिसीजन इज टेकन एट द लेवल ऑफ द पीपल एंड देन इट इज इम्प्लीमेंटेड. So, in the first approach or the mode of development, that is top-down model of development, in this, people are considered as object Object means they are getting affected by the developmental activities. They are not the डूअर. अगर इसको हम इंग्लिश ग्रामर के हिसाब से देखें तो भी वी कैन अंडरस्टैंड इट वेरी वेल. सो इन दिस स्ट्रेटजी, दिस टॉप डाउन स्ट्रेटजी, पीपल आर कंसिडर्ड एज अ ऑब्जेक्ट. मीन्स ऑब्जेक्ट क्या होता है, जिस पे एक्शन का जो कंसिक्वेंस जिस पे होता है, दैट इज कॉल्ड ऑब्जेक्ट. So people are object, they are not the subject. Subject kaun hota hai?
जो डूअर होता है ना, जो डूअर होता है उसको हम सब्जेक्ट कहते हैं, और जिस पे किसी भी एक्शन का जो कॉन्सिक्वेंस पड़ता है उसको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो ऑब्जेक्ट में मोस्टली ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, कोई भी सामान चीज़, तो जिस चीज़ पे असर होती है वो ऑब्जेक्ट है। तो जब हम टॉप डाउन अप्रोच को देख रहे थे उसमें लोगों को ऑब्जेक्ट माना गया, बिकॉज दे आर नॉट द सब्जेक्ट, दे आर नॉट टेकिंग डिसीजन, बट दे आर ओनली गेटिंग अफेक्टेड बाय द डिसीजन टेकन बाय द पॉलिटिकल लीडर्स एंड द ब्यूरोक्रेट्स। सो व्यू पीपल एज ऑब्जेक्ट्स ऑफ डेवलपमेंट, इट अज्यूम्स दैट देयर इज वन बेस्ट वे टू अराइव एट सॉल्यूशन फॉर आवर प्रॉब्लम्स। इट इज देयर इज ओनली वन बेस्ट वे, जस्ट लाइक द टीचर हु इज ऑफ द व्यू दैट देयर कैन बी ओनली वन टाइप ऑफ मैगजीन, जो कि स्कूल में पिछले साल जो पब्लिश हुई मैगजीन वही बस एक ही तरह की मैगजीन हो सकती है, उसके अलावा दूसरी तरह की मैगजीन नहीं हो सकती है। दैट इज वाई सी फॉलोड द मैगजीन ऑफ द प्रीवियस ईयर, जो भी उसमें कंटेंट था जैसे भी वो तैयार किया गया था वैसे ही बना दिया गया। सो दिस इज द इग्नोरेंस, देन थिंक दैट देर इज ओनली वन बेस्ट वे टू अराइव एट सॉल्यूशन फॉर आवर प्रॉब्लम, बस एक ही तरीका है। दे आर नॉट इनोवेटिंग, दे आर नॉट थिंकिंग इन दिस वे कि इसको किसी और भी तरह से किया जा सकता है। इन द प्रोसेस द एक्यूमुलेटेड नॉलेज एंड एक्सपीरियंसेस ऑफ पीपल मे बी इग्नोर्ड। सो वेन वी आर थिंकिंग दैट देर इज ओनली वन बेस्ट वे टू डू समथिंग इन ऑर्डर टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ द पीपल, देर इज ओनली वन बेस्ट वे। सो इन दिस सिचुएशन वॉट हैपन दैट द वॉट एवर एक्यूमिलेटेड, एक्यूमिलेटेड मीन्स जो जमा किया हुआ होता है बहुत दिनों से, जिसको हम जमा कर रहे हैं, तो जो एक्यूमिलेटेड नॉलेज और एक्सपीरियंस है उसको, उस पर ध्यान नहीं दिया जाता है। यू शुड टेक डिसीजंस बाय टेकिंग इनटू कंसिडरेशन द एक्यूमिलेटेड नॉलेज एंड एक्सपीरियंस ऑफ द पीपल, उसको आप यूज करिए। जस्ट लाइक द क्लास टीचर हु असाइन द वर्क टू ऑल द स्टूडेंट्स विदाउट नोइंग देयर इंटरेस्ट। तो इन द सिमिलर वे जो हमारी गवर्नमेंट है दैट ऑल्सो वर्क्स अंडर दिस टॉप डाउन और स्ट्रैटेजी और टॉप डाउन मॉडल ऑफ डेवलपमेंट, दैट गवर्नमेंट टेक्स डिसीजन फॉर द होल कंट्री एंड इट अज्यूम्स दैट देर इज ओनली वन बेस्ट वे, एंड इन दिस प्रोसेस दे इग्नोर द एक्यूमुलेटेड नॉलेज एंड एक्सपीरियंस ऑफ द पीपल। जस्ट लाइक जैसे क्लास में जो बच्चे हैं उनके इंटरेस्ट को जैसे अनदेखी की गई टीचर ने किया, उसी तरह से जो गवर्नमेंट है वो लोगों के जो भी उनका एक्यूमुलेटेड नॉलेज है उसको वो अनदेखी करते, उस पर ध्यान नहीं देते हैं। सो अ डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच टू डेवलपमेंट मेक्स इट पॉसिबल टू यूज वेरियस काइंड्स ऑफ टेक्नोलॉजी, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न, इन अ क्रिएटिव मैनर। सो वॉट इज रिक्वायर्ड दैट द अप्रोच शुड बी डिसेंट्रलाइज्ड, मीन्स डिसेंट्रलाइज का मतलब क्या होता है कि पावर का सिर्फ एक ही सेंटर नहीं हो, बल्कि देयर शुड बी सो मैनी सेंटर्स ऑफ पावर, और उनके बीच में जो पावर है वो बटा हुआ होना चाहिए। सो डिसेंट्रलाइज अप्रोच जो है ये कहती है कि वेरियस काइंड्स ऑफ टेक्नोलॉजी के यूज़ को वो पॉसिबल बनाती है, चाहे वो ट्रेडिशनल हो चाहे वो मॉडर्न। ओके, सो नाउ वी विल सी डेवलपमेंट एंड लाइफस्टाइल। Development and lifestyle. An alternative model of development would also try to move away from the
high cost, ecologically wasteful technology driven notion of development. So if we are thinking that there should be an alternative model of development, the model of development which was adopted by many developing countries, including our country, that model was not proper. It caused a lot of trouble in the society. We are paying the social cost, we are paying the ecological cost for following that model of development. So there is need of alternative model of development. So it will try to move away from the high cost. क्या अगर हम एक alternative model of development की तरफ हम जाना चाहते हैं तो what is the requirement? उसमें क्या क्या उसके अंदर होना चाहिए? The first thing is to high cost नहीं हो, low cost, जो भी जिस तरह से भी हम development लाएं उसमें low cost involve हो, ना कि high cost. Ecologically wasteful and technology driven notion of development should not be there. ऐसा नहीं कि हम low cost पे हम development लाना चाहते हैं and then we want कि ecologically wasteful ना होना चाहिए. Ecology को बहुत ज़्यादा हम loss नहीं करवाना चाहते. जो हमने देखा कि ecological loss हुआ है because of this model of प्रेजेंट मॉडल ऑफ डेवलपमेंट को अडॉप्ट करने के कारण इकोलॉजिकल लॉस हुआ है. सो दैट इकोलॉजिकल लॉस शुड नॉट बी देयर. एंड देन टेक्नोलॉजी ड्रिवन नोशन ऑफ डेवलपमेंट इज नॉट रिक्वायर्ड बिकॉज जितना ज़्यादा हम टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे उससे क्या होगा कि रिसोर्सेज जो हैं उतना ज़्यादा डिप्लीट होती जाएंगी. उस रेशियो में उनका फॉर्मेशन नहीं होगा और इस तरह से जो प्रॉब्लम्स हैं वो बढ़ेंगी. तो जो हम अल्टरनेटिव मॉडल ऑफ डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं उसको कैसा होना चाहिए? उसको लो कॉस्ट होना चाहिए. देन उसमें सेकेंड इम्पॉर्टेंट थिंग ये है कि इकोलॉजिकली सस्टेनेबल होना चाहिए. इकोलॉजिकली सस्टेनेबल होना चाहिए एंड देन लेस यूज ऑफ टेक्नोलॉजी. बिकॉज जितना ज़्यादा हम टेक्नोलॉजी को यूज करेंगे उतना ज़्यादा क्या होगा कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं उनकी कंडीशन उतनी ज़्यादा खराब होती जाएगी. यूज तो हम कर लेंगे बट जो नेचुरल प्रोसेस उनका चलता होता है बनने का दैट विल नॉट हैपन साइमल्टेनियसली. बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा. तो इस डिप्लीशन को रोकने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम जो टेक्नोलॉजी है उसको कम से कम यूज़ करें. डेवलपमेंट शुड नॉट बी मेजर्ड ओनली बाय द नंबर ऑफ सेल फोन्स इन द कंट्री और बाय द सोफिस्टिकेटेड वेपन्स विच आर डेवलप्ड और बाय द साइज ऑफ द कार्स विच पीपल ड्राइव. सो इफ यू वॉन्ट टू सी कि कोई कंट्री एनी कंट्री इज डेवलप्ड और नॉट डेवलप्ड देन मैनी टाइम्स वॉट इज ऑब्जर्व क्या देखा जाता है. कैसे हम डिसाइड करते हैं कि कोई कंट्री डेवलप्ड है या नहीं? वहाँ पर हम देखते हैं नंबर ऑफ सेल फोन्स इन द कंट्री. हाउ मैनी पीपल आर यूजिंग सेल फोन्स इन द कंट्री. इफ द नंबर ऑफ पीपल इज हाई देन द कंट्री विल बी कंसिडर्ड डेवलप्ड. ऐसा होता है. इस तरह के डेटा जो है वो कलेक्ट किए जाते हैं बट दिस इज नॉट द प्रॉपर वे ऑफ नोइंग अबाउट द डेवलपमेंटल स्टेटस ऑफ एनी कंट्री. सो किसी कंट्री में कितने सेल फोन हैं या जो सोफिस्टिकेटेड वेपन्स हैं उनका क्या नंबर है. देन साइज ऑफ द कार क्या है जो पीपल ड्राइव करते हैं. डिफरेंट कंपनीज के अलग अलग प्राइस के साइज के प्राइस के कार आते हैं. तो ये जो डिफरेंट कंपनीज अपने कार जो लॉन्च कर रही है उनकी साइज़ क्या है. एक कंट्री के अंदर जो कार चल रहे हैं कौन सी कार कितनी है.
दीज शुड नॉट बी द क्राइटेरिया ऑफ डेवलपमेंट. हम इसके बेसिस पे अगर डेवलपमेंट कहेंगे कि डेवलपमेंट हुआ है या नहीं हुआ है, तो दैट विल बी द नैरो मीनिंग ऑफ द डेवलपमेंट. बिकॉज नैरो मीनिंग में हमने क्या देखा था, डेवलपमेंट इन इट्स नैरो मीनिंग इज इक्वल टू इकोनॉमिक डेवलपमेंट. तो अगर हम सेलफोन, कार और ये देखें कि कितना वेपन्स बने, तो दैट विल बी ओनली इकोनॉमिक डेवलपमेंट. सो व्हाट इज रिक्वायर्ड, देयर इज रिक्वायरमेंट ऑफ इंक्रीज इन द क्वालिटी ऑफ लाइफ. और जब हम सेलफोन और कार की बात करते हैं, वेपन्स की बात करते हैं, तो उससे हमारे लाइफ की क्वालिटी इम्प्रूव करे ऐसी कोई बात जरूरी नहीं होती है. सो द मेन कंसर्न इज क्वालिटी ऑफ लाइफ, दैट शुड बी इंक्रीज इन बाय अडॉप्टिंग द डेवलपमेंटल एक्टिविटीज. सो बट बाई द क्वालिटी ऑफ लाइफ इंजॉयड बाई पीपल इन टर्म्स ऑफ हैप्पीनेस एंड हार्मनी एंड सेटिस्फैक्शन ऑफ एसेंशियल नीड्स. सो वी कांट वी शुड मेजर डेवलपमेंट इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ द पीपल, उनके लाइफ की क्वालिटी कैसी है. एट वन देन वी शुड सी कि हैप्पीनेस एंड हार्मनी है या नहीं सोसाइटी के. देन जो एसेंशियल नीड्स हैं, बेसिक नीड्स, जिनके बारे में वी हैव डिस्कस्ड इन ग्रेट डिटेल, तो वो जो बेसिक नीड्स हैं वो लोगों की पूरी हो रही है या नहीं. तो दीज आर द थिंग्स विच इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ द पीपल. ओके, एट वन लेवल एफर्ट शुड बी मेड टू कंजर्व नेचुरल रिसोर्सेज. तो डेवलपमेंट का मतलब अगर हम देखें, तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डेवलपमेंट, देयर आर वेरियस पॉइंट्स. द फर्स्ट पॉइंट इज इम्प्रूवमेंट इन द क्वालिटी ऑफ लाइफ. Improvement in the quality of life. तो सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट है डेवलपमेंट के लिए वो यही है कि लोगों की जो लाइफ की क्वालिटी है वो इम्प्रूव करनी चाहिए. ओके, एंड देन द सेकेंड थिंग विच इज इम्पोर्टेंट इज एफर्ट शुड बी मेड टू कंजर्व नेचुरल रिसोर्सेज. सो द सेकेंड थिंग विच कम्स अंडर this development is to conserve natural resources and use renewable source of energy एज फार एज पॉसिबल. बिकॉज अगर हम रीन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी को यूज़ कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा कि हमारे जो एनर्जी के सोर्सेज हैं वो हमारे पास ज़्यादा अच्छे कंडीशन में रहेंगे, और हम हमारे कंट्री के डेवलपमेंट के लिए वो बहुत ज़्यादा जरूरी होता है. तो द सेकेंड थिंग वी सी इज टू कंजर्व नेचुरल रिसोर्सेज एंड use renewable source of energy. So, what are the renewable sources of energy like wind, solar, tidal? All these powers are the renewable source of energy. And now we see efforts such as rainwater harvesting, solar and biogas gas plant,
micro hydel projects, compost pits to generate manure out of organic waste are example in this direction. So how can we conserve the natural resources? उसके लिए हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, जिसमें कि रेन वाटर जो है उसको कलेक्ट किया जाता है, उसको वेस्ट बहने नहीं दिया जाता है ऐसे ही. बिकॉज क्या है, अभी इन मॉडर्न टाइम व्हाट वी सी कि कंक्रीट है हमारे पूरे जो अंडरग्राउंड एरिया, उसमें हर तरफ मिट्टी नहीं है बल्कि सभी जगह कंक्रीट से घिरे हुए हैं. तो क्या होता है, जो पानी रोड पे सड़क पे गिर जाती है वो एक तरह से वेस्ट हो जाती है, जो बारिश का पानी है. तो क्योंकि सॉइल नहीं है, कंक्रीट है चारों तरफ. तो इस कारण से सबसे अच्छा जो तरीका है कि कैसे हम इस रेन वाटर को यूज़ करें, दैट इज़ रेन वाटर हार्वेस्टिंग. देन वी सी सोलर एंड बायो गैस प्लांट. सोलर प्लांट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट नाउ डेज. इट्स यूज इज़ इंक्रीजिंग डे बाई डे, दो इट्स इंस्टॉलेशन इज़ वेरी कॉस्टली. अगर हम कोई सोलर प्लांट लगाना चाहें जिससे कि सोलर एनर्जी जनरेट होगी, तो वो हमारा सोलर प्लांट जो है वो कॉस्टली होगा. बट एक बार जब इंस्टॉल हो जाएगी उसके बाद जो प्रोडक्शन होगा वो बहुत ही चीप होता है. ठीक है, तो बायोगैस प्लांट्स को भी इसी तरह से बनाया जा सकता है. माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट्स जो अभी जो मेगा प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो हमारे डैम्स के जो प्रोजेक्ट होते हैं, दे आर कॉल्ड मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स. उनसे बहुत सारे, क्योंकि बहुत सारे पर्पसेस उनसे फुलफिल होते हैं. अदर देन दिस दे आर द मेगा प्रोजेक्ट्स. मेगा मीन्स बहुत बड़ा, बहुत ह्यूज प्रोजेक्ट होता है, जिसमें कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है. एंड नॉट ओनली दिस, देर इज़ ऑल्सो रिक्वायरमेंट ऑफ जो कंस्ट्रक्शन का काम होता है वो भी बहुत ही हाई लेवल पे होता है. तो इस तरह के मेगा डैम्स ना बना करके क्या किया जाए कि माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट्स बनाए जाए, मतलब छोटे लेवल पे हाइडल प्रोजेक्ट्स बनाए जाए, जिससे कि जो जैसे मेगा प्रोजेक्ट्स में हम रिवर के साथ, रिवर के कोर्स के साथ इंटरफेरेंस होता है, नेचर के साथ इंटरफेरेंस होता है, उस तरह का इंटरफेरेंस किए बिना माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट्स जो है वो बनाए जा सकते हैं. देन कंपोस्ट पिट्स बनाए जा सकते हैं. कंपोस्ट पिट्स आर वेरी यूजफुल. जैसे कि यू मस्ट हैव रेड अबाउट दिस इन योर प्रीवियस साइंस सब्जेक्ट, कि किस तरह से कंपोस्ट हम अपने घर के पीछे में ही एक जो गड्ढा है उसको डिग करके उसके अंदर सारे जो हमारे वेस्ट है, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, उसको डाल करके उसको कंपोस्ट बनाया जा सकता है ना. तो दीज आर द थिंग्स विच कैन बी डन फॉर द कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, एंड दिस इज डेवलपमेंट. अगर हम देख रहे हैं किसी घर में सोलर पैनल लगे हुए हैं, यानी कि वहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ हो रही है दैट इज़ सोलर इलेक्ट्रिसिटी, तो दिस इज़ डेवलपमेंट. गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं, रेलवे स्टेशन हैं, स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, वहाँ पर अगर सोलर पैनल हमें दिख रहा है तो दैट इज़ डेवलपमेंट. ये डेवलपमेंट नहीं है कि सभी हर किसी के हाथ में एक सेलफोन है, दिस इज़ नॉट डेवलपमेंट. डेवलपमेंट का जो रूप है वो ये है कि एक्चुअल में हमारा लाइफ का जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव करना चाहिए. अगर कहीं पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग का सिस्टम लगा हुआ है, उसके लिए प्रोविज़न है, तो दैट इज़ डेवलपमेंट. कंपोस्ट अगर कोई बना रहा है अपने घर में तो दैट इज़ डेवलपमेंट. तो डेवलपमेंट का जो एस्पेक्ट है वो चेंज, वो ब्रॉडर एस्पेक्ट में हमें देखना है. हमें सिर्फ नैरो ये नहीं देखना है कि इकोनॉमिक एडवांसमेंट हो रहा है या नहीं, बल्कि हमें देखना है कि लोगों के लाइफ की क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट आ रही है या नहीं. ओके, सो सच एक्टिविटीज हैव टू टेक प्लेस एट अ लोकल लेवल एंड देयरफॉर डिमांड हायर इन्वॉल्वमेंट फ्रॉम पीपल. सो जो भी हमने बात किया, लाइक कंपोस्ट के लिए ये करना, पिट्स डिग करना, देन रेन वाटर हार्वेस्टिंग, माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट्स, ये ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें कि लोकल पीपल का इन्वॉल्वमेंट चाहिए. और इसी को हम कह रहे हैं
bottom up approach. The decisions regarding the developmental activities will be taken by the people और फिर उसका implementation होगा. तो it is bottom up approach. So this is all for today. We will meet the next in the next class and discuss the topic.